इस शॉर्ट फिल्म को आप डेफिनेटली बहुत इंजॉय करने वाले हो। बहुत ही अच्छी सिनेमेटोग्राफी और अच्छे हॉरर और थ्रिल के साथ। इमेजिन करो कि आप एक ट्रेन में बैठे हो और वो पूरी ट्रेन खाली है और फिर अचानक से आपको एक आवाज आती है और जब आप उस तरफ देखते हो तो आपको एक अजीब और क्रीपी सा दिखने वाला इंसान नजर आता है और उसकी तरफ देखने के बाद आप दोबारा अपनी सीट पे बैठ जाते हो और सामने सीट होने की वजह से आप दोबारा उस इंसान को देख नहीं पाते और फिर वही आवाज आपको फिर से आती है और जब आप उस बंदे को देखते हो तो वो बंदा एक सीट आगे आ चुका होता है, बड़े ही अजीब तरीके से। अब ऐसे ही जितनी बार वो आपको आवाज देगा और जितनी बार आप उसको देखोगे वो ऐसे ही क्रीपी तरीके से आगे आता जाएगा। इस शॉर्ट फिल्म को आप डेफिनेटली बहुत इंजॉय करने वाले हो। बहुत ही अच्छी सिनेमेटोग्राफी और अच्छे हॉरर और थ्रिल के साथ। और ये शॉर्ट फिल्म आपको यूट्यूब पे बिल्कुल फ्री में मिल जाएगी। फिल्म का नाम है मैन ऑन अ ट्रेन। और मजीद ऐसी वीडियोस के लिए मुझे फॉलो कर लो और अपने ऐसे दोस्त को शेयर जरूर करना जो हॉरर देखने का शौकीन है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।